चेनाब रेलवे ब्रिज जो कि वर्ल्ड का हाईएस्ट रेलवे ब्रिज है, ये कनेक्ट करता है बकाल और कवरी नाम के दो प्लेस को। इसका कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हुआ था 2004 में और कंप्लीट हुआ था अगस्त 2022 में। इसमें अभी तक कोई भी ट्रेन चालू नहीं हो, लेकिन ट्रेन चालू होगा लगभग दिसंबर 2023 में या जनवरी 2024 में। इसका कंस्ट्रक्शन कॉस्ट हुआ था 12,000 करोड़ रुपीस। इसका हाइट की बात करें तो ये 359 मीटर्स लंबा है, जो कि आईफिल टावर से भी लंबा है। इसका लेंथ है वो लगभग 1.3 किलोमीटर्स। ऐसे और भी वीडियोस पाने के लिए मुझे फॉलो जरूर करिए। थैंक यू।